तो फ्रेंड्स, मेरा नाम पवन है, रामटेक इंडिया से। और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल घरडे ऑटो। जय भीम नमो बुद्धाय। ये पल्सर न्यू मॉडल है, शायद UG4 होगी। और ये BS6 मॉडल है, सॉरी UG4 नहीं, ये BS6 मॉडल है। और ये देखिए, इसके पिस्टन जो है पूरी तरह से ये ख़राब हो चुके हैं। तो इसी को हम चलाएंगे फ़िलहाल। और आप जब भी खरखर इसका साउंड आता है तो ये पैड देखिए, ये पूरे घस चुके हैं। देखिए, ये पैड पूरे घस चुके हैं। और ये जो प्लेट भी है ना, ये पूरी घस चुकी है। तो फ्रेंड्स, आपको खरखर साउंड आता है ना, खरखर साउंड आता है तो आप समझ जाइएगा कि आपके डिस्पैड ख़राब हो चुके हैं। और डिस्पैड चेंज करने से पहले मैं बता दूं आपको कि ये पिस्टन जो है अंदर आपको ढकेल देना है। तो किस तरह ढकेलना है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, तो सिंपल क्या करना है, इसको जो नट होता है एयर का, इसको खोल लेना है और पिस्टन को किसी चीज़ से या हाथ से ऐसे धकेल देना है अंदर। तो इस तरह ये अंदर चले जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और उसके बाद पैड कैसे लगाते हैं, तो देखिए पैड कैसे लगाते हैं। एक पैड जो है ऊपर से, ये इस तरह ऊपर से आएगा, ठीक है। और दूसरा ये इस तरह से आएगा, इस तरह से डालना है। और एक इस तरह से डालना है, ठीक है। और ऊपर से जो नट होता है, इसका नट इस तरह से नट होता है, इसको ऐसे ऊपर उठा के डाल देना है। देखिए, दोनों पैड लग गए हैं और ये लंके से टाइट कर देना है प्रॉपर तरीके से, इस तरह। तो उसके बाद जो है इसको लगा देना है ऐसे, ये लग गए और दोनों बोल्ट लगा देना है। उसके बाद जो है फ्रेंड्स, इसको क्या करना है, थोड़ा ऐसे टाइट कर देना है हल्का। और ब्रेक मार के देखना है, देखिए ब्रेक मार के देखना है तो निकल के ये टाइट आ जाएगी। और ये अपनी ब्रेक तो हो चुकी है, देखिए हो चुकी है, मार के देखते हैं, ब्रेक लग रही है। तो इस तरह आप भी कर सकते हो। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।